हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे मैकबेरी एक्सटी सिरप के बारे में। मैकबेरी एक्सटी सिरप का उपयोग जमे हुए बलगम को बाहर निकालने के लिए किया जाता है। सीने में जलन जकड़न सी हो रही हो, सांस लेने में दिक्कत हो रही हो, तो इस प्रकार की जो भी खांसी है उसमें इसका उपयोग किया जाता है। और ख़ास बात यह है कि ये सिरप शुगर फ्री आता है, तो शुगर वाले पेशेंटों के लिए भी बहुत अच्छा उपयोगी सिरप है। तो इस प्रकार की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए। धन्यवाद।